भैरवाय नमः। श्री बटुक भैरव जी के 10 नामों का उल्लेख शास्त्रों में आया है। भयनाशक, दुख, यातना कभी भी नहीं सताती है। ऐसे जब कभी अधिक भयभीत रह रहे हों या अथवा घर में कोई भी किसी भी बात पर सशंकित रहते हों, हर समय चिंतन होता हो नेगेटिव नकारात्मक, इन बटुक भैरव जी के 10 नामों का अगर जप कर लेते हैं या श्रवण कर लेते हैं, तत्काल शांति मिलती है। वो बटुक भैरव जी जो हमेशा केवल चिंतन और भय और दरिद्रता को हमेशा समूल नाश कर देते हैं, ऐसे बटुक भैरव जी का बड़ा ही सुंदर 10 नाम है। इनके नामों का जो भी स्मरण करता है तत्काल निवृत्ति मिल जाती है। ध्यान से श्रवण करें। कपाली कुंडली भीमो भैरवो भीम विक्रमः, व्यालोपवीति कवची शूली सूरः शिव प्रियः। एतानि 10 नामानि प्रातरुत्थाय यः पठेत्, भैरवी यातना न स्यात्, भयं क्वापि न जायते। यह 10 नाम हिंदी में भी इनको याद कर लें। कपाली, कुंडली, भीमो, भैरवो, भीम विक्रम, व्यालोपवीति, कवची, शूली, सूर और शिवप्रिय। यह 10 नाम जो भी प्रातःकाल उठकर इन 10 नामों का उच्चारण करता है उसे कोई दुख अथवा यातना कभी नहीं सताती है। इस मंत्र का 108 बार जप करने से विशेष कृपा भैरव जी की प्राप्त होती है। वह मंत्र क्या है? ओम बम बटुकाय नमः। इस मंत्र से 108 बार, 51 बार, 21 बार, 11 बार जैसी यथा सामर्थ्य हो, किंतु भाव से इसका जप करने से इन सभी समस्याओं से, कष्टों से निवृत्ति मिलती है। ओम नमः शिवाय।